तो दोस्तों ये है मेरे पास पोको F1 और इस पोको F1 में लास्ट एक स्टेबल अपडेट आया था जिसका वर्जन था 10.3.5.0। तो इस अपडेट के होने के बाद इस फ़ोन में स्पीकर का जो वॉल्यूम है थोड़ा सा लो हो गया था कुछ लोगों पर। तो ये बाग था इस अपडेट में, तो ये बाग मिलते ही उन लोगों ने इस अपडेट को रोक दिया था और सस्पेंड कर दिया था। एक दिन के बाद पोको F1 का वो वाला अपडेट 10.3.5.0 वाला अपडेट सस्पेंड हो गया था। तो जिन लोगों को ऑलरेडी मिल चुका था तो उन लोगों का प्रॉब्लम हो रहा था लो वॉल्यूम, और जिन लोगों का अपडेट नहीं मिला था उन लोगों का अभी तक नहीं मिला है। तो आज Xiaomi की तरफ से एक ट्वीट ने बताया इसका सॉल्यूशन। तो यहाँ पर आप ट्वीट देख सकते हैं, वी हैव पुश्ड आउट द न्यू स्टेबल 10.3.50 इफ़ फॉर व्हाट एवर रीज़न यू आर फेसिंग लो स्पीकर साउंड इशू ट्राई दिस स्टेप। तो क्या स्टेप करना है वो भी मैं यहाँ पर बता देता हूँ। तो 10.3.5.0 का एक नया वर्जन उन्होंने पुश आउट कर दिया है, लेकिन ये OTA के थ्रू नहीं आएगा। तो आपको क्या करना है, आप यहाँ पर देख सकते हैं क्या करना है। आपको क्या करना है, आप सेटिंग्स में जाइए, सेटिंग्स में जाने के बाद अबाउट फ़ोन में जाइए, अबाउट फ़ोन के जाने के बाद सिस्टम अपडेट में जाइए। तो यहाँ पर कोई भी अपडेट नहीं आया, लेकिन आप सेटिंग्स का थ्री डॉट है उसमें सेटिंग्स कीजिए और डाउनलोड लेटेस्ट पैकेज पे क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पर 2.4 GB का वही वाला अपडेट फिर से डाउनलोड होकर आपका फ़ोन में इंस्टॉल होगा, तो ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो पोको F1 में अपडेट आने के बाद जो प्रॉब्लम था, कुछ साउंड इशू का बाग था, वो फिक्स कर दिया गया है, लेकिन OTA के थ्रू ये अपडेट नहीं आएगा। आपको डाउनलोड पैकेज ऑप्शन में जाके मैं जिस तरह दिखाया इसी तरह से डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लो, तो आपको ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो दोस्तों यही था पोको F1 का साउंड इशू का सॉल्यूशन के बारे में डिटेल्स। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दिए, शेयर कर दिए, मेरे चैनल पर आया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दिए, क्योंकि मैं ऐसा वीडियो रोज़ लेकर आता हूं। तो दोस्तों जितने ही बाय।